जिस घर का नक्शा आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ उसकी चौड़ाई 40 फुट और लंबाई 50 फुट है। ये घर का मेन गेट है। सामने आपको कार पोर्च का ऑप्शन मिलेगा। लेफ्ट साइड पे आपको फर्स्ट फ्लोर पे जाने के लिए सीढ़ियों का ऑप्शन मिलेगा। लेफ्ट साइड पे ये गेस्ट रूम बनाया गया है जिसके साथ ये अटैच वाशरूम है। हॉल में दाखिल होंगे तो लेफ्ट साइड पे एक बेडरूम बनाया गया है। इसके बाद ये सामने 2 बेडरूम बनाए गए हैं। इस बेडरूम के साथ अटैच वाशरूम है और राइट साइड पे आपको किचन का ऑप्शन मिलेगा। अब आप भी अपने घरों, कोठियों, प्लाजों के खूबसूरत नक्शाजात बनवाने के लिए अल सैयद कंस्ट्रक्शन के CEO सैयद गुलाम अब्बास से बायो में दिए गए नंबर पर रब्ता कर सकते हैं।